हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अपनी फार्मेसी। आज हम जानने वाले हैं टस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में एंड अल्कफ डीएक्स सिरप के बारे में, जो बेसिकली ड्राई कफ कम करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, सूखी खांसी को कम करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। आज हम जानने वाले हैं इसके सही यूजर्स क्या है, इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके डोजेस क्या है एंड इसको कौन नहीं लेना चाहिए। टस्क्यू डीएक्स एंड अल्कफ डीएक्स में बेस्ट कौन सा सिरप है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें इस वीडियो को। टस्क्यू डीएक्स सिरप ब्लू क्रॉस लैबोरेटरीज लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है 90 रुपीज़ की एमआरपी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है डेक्सामेथोर्पोन 15 mg आएगा, CPM 2 mg पर 5 ml आएगा, फेनिलेप्रिल 5 mg पर 5 ml आएगा। सेकेंड सिरप जो है अल्कफ डीएक्स सिरप। अल्कफ डीएक्स सिरप को अल्केम लैबोरेटरीज लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है 110 रुपीज़ की एमआरपी आती है, 110 रुपये की एमआरपी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है CPM आएगा 4 mg पर 5 ml एंड डेक्सामेथोर्पोन आएगा 10 mg पर 5 ml। अब बात करते हैं इनके यूजर्स क्या है, इनको किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको सूखी खांसी हो रही हो, आपको सर्दी की वजह से नाक बंद हो रही हो, नाक में से पानी आ रहा हो, अगर आपको सर्दी की वजह से आंखों में से पानी आ रहा हो, खांसी बहुत सारी खांसी हो रही हो, ड्राई कफ हो रखा हो, खांसी बहुत आ रही हो, आपको एलर्जी हो रही हो, तो उसमें बेस्ट काम करता है। किसी भी टाइप की सूखी खांसी हो रही हो, ड्राई कफ हो रखा हो, उसमें बेस्ट काम करता है इस सिरप। अब बात करते हैं टस्क्यू डीएक्स एंड अल्कफ डीएक्स में बेस्ट कौन सा है, इनके साइड इफेक्ट क्या क्या है। साइड इफेक्ट जानना बहुत ज़रूरी है। जो प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करना चाहते हैं उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए, नहीं तो उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। वीडियो को पूरा देखें। कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, आपको फीवर हो सकता है, आपको वॉमिटिंग हो सकती है, आपको हेडेक हो सकता है, आपको नींद ज़्यादा आ सकती है, आपको स्किन रैश, पेट दर्द हो सकता है, आपको वॉमिटिंग हो सकती है। अब बात करते हैं इनको कौन नहीं लेना चाहिए, इन्हें बेस्ट कौन सा काम करता है। अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हो, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हो, अगर कोई आपको किडनी की प्रॉब्लम हो, लीवर की प्रॉब्लम हो, अगर आप हैवी ट्रक ड्राइवर हो, कोई हैवी मशीनरी में काम करते हो, तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसकी वजह से आपको नींद बहुत आती है, तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। अब बात करते हैं इनमें बेस्ट कौन सा है। टस्क्यू डीएक्स एंड अल्कफ डीएक्स में जो बेस्ट कौन सा सिरप। टस्क्यू डीएक्स एंड अल्कफ डीएक्स में जो बेस्ट है वो है टस्क्यू डीएक्स, क्योंकि इसका रिजल्ट कंपेयर टू अल्कफ डीएक्स बेस्ट माना गया है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनके डोजेस क्या है। अगर आपकी एज 15 साल से ऊपर है तो इस सिरप को सुबह में 10 ml एंड शाम में 10 ml ले सकते हैं। अगर आपकी एज 15 साल से नीचे है, सुबह में 5 ml एंड शाम में 5 ml ले सकते हैं। एंड ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच फॉर